नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे से आप सब होंगे। और मेरे पीछे जो ये डेट लिख रही है इसे आप देख पा रहे होंगे। जी हाँ, 9 अप्रैल 2024। 9 अप्रैल 2024 ये वह डेट है जिसको आपकी अपर निजी सचिव यानी एपीएस इसकी शॉर्ट हैंड की परीक्षा होनी है। कैलेंडर आज जारी हो गया है और हमें तो अपनी डेट का देखना है। ये उत्तर प्रदेश विधानसभा में अपर निजी सचिव की जो वैकेंसी थी जिसका अभी पेपर हुआ है, उसकी जो शॉर्ट हैंड की परीक्षा है वो 9 अप्रैल को आपकी होनी है। अब आप पूछेंगे सर कब से क्लास शुरू कर रहे हैं, तो ऑफलाइन क्लास जो कि फुल समय यानी सुबह 9 बजे से और शाम 3 बजे तक शुरू हो चुकी है। और उसके बाद आपकी डिमांड होगी जब, तो एक बैच शाम के समय भी लगा देंगे। और गलतियों की यदि बात की जाए इसमें, तो पहली बात तो ये कि यदि आपकी शॉर्ट हैंड 80 की स्पीड की है, आप 80 का मैटर लिखते हैं, तो कोई घबराने की बात नहीं है, आराम से आपकी शॉर्ट हैंड हो जाएगी। यदि आप नकल करते हैं या 60 का मैटर लिखते हैं या 40 का मैटर लिखते हैं तो आप बिल्कुल परेशान ना होइए, अपनी हिम्मत को बांधे रखिए। और मैं तो ये कहूँगा कि आप कहीं पर भी हैं, जहाँ भी हैं, वहाँ पर किसी भी कोचिंग की ऑफलाइन क्लास आप ज्वाइन कर लें। और यदि हमारे पास आना चाहते हैं तो आपको हमारा पता मालूम है, ठाकुर द्वारा आपको आना पड़ेगा। और शॉर्ट हैंड नगरी के नाम से आप ठाकुर द्वारा को जानते हैं। और मेरा कहने का सीधा सा अर्थ ये है कि यदि आप इस परीक्षा में सफल होना चाहते हैं तो आपको ऑफलाइन जुड़ना ही चाहिए। ऑनलाइन जो बच्चे मुझसे पहले पढ़ रहे थे, मैं उनसे फिर कहूँगा कि आप ऑफलाइन ही आएँ। ऑनलाइन में इतना पता नहीं होता बच्चा कितनी शॉर्ट हैंड कर रहा है, आपकी कॉपी हम नहीं देख पाते, आप कैसे मैटर लिख रहे हैं, वो सारी चीज़ें होती हैं। आप ऑफलाइन जुड़िए, काफ़ी अच्छा रहेगा। दूसरी बात, गलतियों की जहाँ बात है तो देखिए 0% गलती है आपकी इसमें। नॉन मिस्टेक मैटर चाहिए उनको। अगर नॉन मिस्टेक पे नहीं मिलते हैं तो 3% गलती माफ़ करते हैं, और जब 3% पे भी नहीं मिलते हैं तो 5% गलती माफ़ की जाती है। ये है गलतियों का। आपसे कोई क्या बता रहा है मैं नहीं जानता, बट ये है। मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि 2013 अपर निजी सचिव की जो तैयारी है ठाकुरद्वारा में, वो मैंने ही कराई है। और उसी अनुभव को मैं आपके साथ लेकर के चलूँगा पूरे समय। 2013 वाली परीक्षा मैंने बच्चों को पढ़ाई है, जो ठाकुरद्वारा में तैयारी हुई है, उसी को मैं आपकी इस बार जो 2023 वाली परीक्षा की तैयारी है, सुबह 9 बजे से लेकर के और शाम 3 बजे तक फिलहाल तो बैच चल रहा है। और ऑफलाइन ही बैच आप ले, कि आपकी शॉर्ट हैंड की स्पीड 90 है या 80 है और गलतियां बहुत कम जाती हैं, तब तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन भी मत कीजिए। आप कहीं जॉब पर हैं, आपको छुट्टी नहीं मिल पा रही है, तब तो मजबूरी है, लेकिन आप तैयारी कर रहे हैं कहीं भी, चाहे आप इलाहाबाद हैं, चाहे आप दिल्ली हैं, आप जहां भी हैं, कोशिश कीजिए कि आप ऑफलाइन जुड़ें। हमसे नहीं, किसी से भी जुड़िए, ऑफलाइन जुड़िए, क्योंकि गलतियां 0% लेनी है उनको। 0% नहीं मिलेंगे तो 3%, और 3 नहीं तो फिर 5, इससे आगे नहीं, 0। फिर वैकेंसियां आगे निकाल दी जाएगी। अच्छा, बात आती है अब स्पीड के बाद कि साहब कितने नंबर वालों को बुलाएंगे। तो देखिए, मेरा मन कहता है 80 नंबर यदि आपके हैं तो आप अपनी शॉर्ट हैंड की तैयारी करते रहें, छोड़े ना। 80 नंबर यदि आपके हैं तो आप तैयारी करते रहें, उम्मीद ना छोड़ें, 80 नंबर वाले तैयारी करते रहें, क्योंकि परीक्षा इतनी जल्दी है, बहुत जल्दी परीक्षा है। मैं इस पर जाता ही नहीं कि वो 15% बुलाएंगे या 20% बुलाएंगे, मैं ये बात आपसे करता ही नहीं। मैं तो आपसे सिर्फ इतना कह रहा हूं कि 80 अगर नंबर आपके हैं तो आप शॉर्ट हैंड को धार देते रहें। कुछ पता नहीं कब कितनी गलती माफ कर दी जाए, क्योंकि आयोग का ना आपको पता है ना मुझे पता है। आप कॉल बार बार मुझे कर रहे हैं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है आप मुझसे ऑफलाइन जुड़े तो बेहतर है। परीक्षा की तिथि आ गई है 9 तारीख, पूरे आपके पास 3 महीने भी पूरे नहीं हैं, ठीक। तो मैं तो आपसे बार बार कहूंगा, अपने 2013 के जो अनुभव है वो आपसे साझा करूंगा। और यकीन मानिए, ठाकुरद्वारा से 2010 हो चाहे 2013 हो, एपीएस सब सर्वाधिक मिले हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा में आप जाकर देखें तो सर्वाधिक बच्चे जो मिलेंगे एपीएस
वो ठाकुर द्वारा के ही मिलेंगे पढ़े हुए। तो मेरी आपसे बार बार यही रिक्वेस्ट है, अगर आप चाहते हैं, आपके 80+ नंबर हैं और यदि आपके 100 नंबर हैं, ये बहुत ज़्यादा बातें चल रही हैं, 100 नंबर अगर हैं तब तो आप, मैं तो कहूँगा सुबह दोपहर शाम तीनों समय शॉर्ट हैंड पढ़िए। तीनों समय सुबह शाम दोपहर तीनों समय गोली लीजिए शॉर्ट हैंड की। और हमसे पढ़ना चाहते हैं तो वही आप हमारे नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। नंबर हमारा है 70172427 और 99। ये हमारा नंबर है, इस पर मैं खुद आपसे बात करूंगा। ज़्यादा नंबर ना करें, आप जल्दी ही किसी भी शॉर्ट हैंड सेंटर से जुड़ जाइए और बेहतर होगा कि आप अपनी क्लास को जारी रखें। याद रहे 9 तारीख। धन्यवाद, नमस्कार।